अगर आपको खरांटे हैं तो यह जान लीजिए, खरांटे ना सिर्फ आपकी नींद और सेहत बल्कि आपके पार्टनर की नींद और सेहत पर भी बुरा प्रभाव डालता है। अगर खरांटे की प्रॉब्लम समय से नहीं ठीक होती तो आपका पार्टनर भी दिन भर थका थका महसूस कर सकता है, चिड़चिड़ापन रह सकता है, उसमें गुस्सैल रह सकता है, और लंबे समय तक अगर यह खरांटे नहीं ठीक होते तो उसे डिप्रेशन या अन्य स्वास्थ्य संबंधी बीमारियां हो सकती हैं। अक्सर यह देखा गया है कि अगर आप खरांटे लेने वाले व्यक्ति के साथ सोते हैं तो आप एवरेज हर दिन 1 घंटे की नींद इफेक्ट करते हैं, यानी आपकी 1 घंटे की नींद हर रात को बर्बाद होती है, उड़ती है। और अगर हम एक हफ्ते के हिसाब लगाएं तो आप पूरा एक दिन नहीं सोए हैं, यानी 7 घंटे, और पूरा एक दिन नहीं सो पाएंगे। अगर आपका साथी रोजाना खरांटे लेता है तो आप दूसरे कमरे में सोने की बजाय या फिर कान में रुई डालने की बजाय इसका इलाज कराएं। जेनेसिस ऑक्सी स्लीप में हम स्टॉप स्नोरिंग एंड स्लीप एपनिया एक्सरसाइज प्रोग्राम के जरिए आपके रूट कॉज पर काम करते हैं, जिससे आपका स्नोरिंग और स्लीप एपनिया काफी बेहतर होता है। पूरी जानकारी के लिए आज ही संपर्क